अल्लाह ताला ने हमारे लंग्स के नीचे एक अनपेयर मसल बनाया है और उसका नाम है डायाफ्राम। जब डायाफ्राम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है तो बाज़ औक़ात लोगों को हिचकी लग जाती है। तो डायाफ्राम की ओवर कंट्रक्शन की वजह से ये हिचकी लगती है। इस हिचकी को ख़त्म करने के लिए आप क्या करेंगे? नंबर 1, घर में नीम गर्म दूध का आप इस्तेमाल करेंगे। नंबर 2, ये जो गन्ने का रस होता है जूस वो पिएंगे। अगर गन्ने का रस अवेलेबल नहीं है तो गन्ना चूसें या वो गंडेरियां चूसना शुरू कर दें। और नंबर 3, वो शहद का 1 टीस्पून जो है वो आप इस्तेमाल करेंगे तो ये जो डायाफ्राम की ओवर कंट्रक्शन होती है ये रुक जाती है और हिचकी आना बंद हो जाती है।